मिस्टर मुकेश शर्मा जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मुकेश शर्मा जी, आपका फ़ोन आया है, प्लीज फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बहुत देरी से आपका फ़ोन बज रहा है मुकेश शर्मा जी, प्लीज फ़ोन को रिसीव करें। बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे, प्लीज अपना फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज पिक अप द कॉल। मुकेश शर्मा जी, प्लीज पिक अप द कॉल।